μια σύντομη εισήγηση για να παρακολουθεί χρόνος, μέσα και χώρος για να υπάρξει μια διαλογική συζήτηση με επαγγελματίες, προκειμένου να έχω και εγώ τη δυνατότητα αφενός να μοιραστώ εντυπώσεις μαζί σας. Ναζρίν, Venus Television से सईद मोहम्मद जमील आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज एग्जीबिशन सेंटर में एथेंस इंटरनेशनल एयरपोर्ट के बाहर हमने आज यहाँ विज़िट किया और ताज़ा मोबाइल के साथ रोड क्यूसी कंपनी का जो कोलैबोरेशन हुई है उस पे आज यहाँ पर हम मौजूद हैं और एक सेमिनार भी हुआ है जिसमें यूनान के मशहूर कानूनी माहिर पपायानिस जो है हमारे साथ मौजूद हैं। इनको हम यूनानी ज़बान में कुछ सवाल करेंगे और उसका तर्जमा भी हम बाद में आपके सामने पेश करेंगे। किरे पापा यानी थेलो ना सस रोतीशो प्या इन एग्नोमिसस या तो मेलोंतिस मिक्रिस लाइनिकिस दिलादी पेरिप्टोरा के मिनी मार्केट मिता ता प्रोस्फाता मेत्रा पोलिनोमोस केदियो उपसिफ्टिकाने स्टो एलेनिको किनोवुलियो। Καταρχάς, τα μέτρα αυτά παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, θα παίξουν μελλοντικά ένα πάρα πολύ μεγάλο ρόλο γύρω από τη βιώσιμότητα των επιχειρήσεων της μικρής λιανικής όπως τη γνωρίζαμε μέχρι σήμερα και στο χαμηλότερο δυνατό κόστος. Δηλαδή η εισοδηματική κάμψη οπωσδήποτε θα έχει επίπτωση στην αγορά της κινητής τηλεφωνίας και από εκεί και πέρα απόκειται και στις εταιρείες και κατά κύριο λόγο στις εταιρείες να διαμορφώσουν τις εμπορικές εκείνες πρακτικές οι οποίες θα διασφαλίσουν το ίδιο επίπεδο κάλυψης αναγκών με όσο το δυνατόν χαμηλότερο κόστος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Venus Television की जानिब से जिस तरह आज आप देख रहे हैं कि आज हम यहाँ पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के एग्जीबिशन सेंटर पे मौजूद हैं और एक नया कदम जो ताज़ा मोबाइल ने हमारे सार्फिन को दिया है और एक कदम और आगे बढ़ाया है कि रोड की उसी कंपनी के साथ उनका एग्रीमेंट हुआ है और ये बड़ी खुशाइंद बात है हमारी बरादरी के लिए और मजमू तौर पर यूनानियों के लिए भी है। तो हमारे साथ इस वक्त रोड की उसी कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे हम कुछ सवाल यूनानी ज़बान में करेंगे, उसके बाद फिर इसका तर्जमा भी आप तक पहुँचाएँगे। एरोती माइने प्रोता से खरीतीरिया याफ्ती थी सिनरेगासिया में ताज़ा मोबाइल είναι ένα μεγάλο βήμα πράγματι για τους μετανάστες εμείς που είμαστε εδώ και για τον επιχειρηματίας δικός μας, ο κύριο Έσαν, που πήρε την πρωτοβουλία. Πράγματι, οι συνθήκες σημερινές που υπάρχει μεγάλη οικονομική κρίση στην Ελλάδα, ποια είναι η γνώμη σας για το μέλλον της μικρής λαϊνικής, δηλαδή περίπτερα και μίνι μάρκετ, μετά τα πρόσφατα μέτρα του πολυνομοσχέδιου που ψηφιστήκανε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο? Να πω το εξής. Οι καταστάσεις στην Ελλάδα, όπως γνωρίζετε και εσείς, έχουν γίνει πρακτικά πάρα πολύ δύσκολες. Το πολυνομοσχέδιο που ψηφίστηκε προχθές θα φέρει μεγάλες αλλαγές στην μικρή λιανική. Θετικές ή αρνητικές? Αυτό είναι μια μεγάλη εμπορική συνεργασία που έκαναν οι δύο επιχειρήσεις, Τάζα Mobile με τον κύριο Ασάν και κύριος Δούκας, ο διευθύνων σύμβουλος ο δικός μας, με τον όμιλο ΡΟΑΤ Κιόσκ. Πιστεύουμε πάρα πολύ σε αυτή τη συνεργασία. Η Τάζα Mobile ήδη είναι ένα γνωστό brand name στην Ελλάδα. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ τους μετανάστες με τους πολύ μεγάλους χρόνους έναντι μικρής αμοιβής που δίνει στο δυνατότητα να επικοινωνήσουν με την πατρίδα τους. Εμείς με το δίκτυο που έχουμε συνδρομητές, νέους συνδρομητές, από αυτούς που σήμερα έχει όχι μόνο μετανάστες, αλλά και Έλληνες, γιατί και οι Έλληνες έχουν αρχίσει να γίνονται μετανάστες αλλού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια πρωτοπορία και μεγάλο βήμα, μια συνεργασία με το Τάζα Mobile, πράγματι, που είμαστε περήφανοι μετανάστες από το ασιατικές χώρες και για τους Έλληνες. Πώς το βλέπετε αυτή τη συνεργασία? Η στρατηγική μας συνεργασία με την Τάζα Mobile γίνεται μέσα στα πλαίσια να βοηθήσουμε να επικοινωνήσουμε το προϊόν για φτηνή τηλεπικοινωνία όχι μόνο των Αλλαδαπών που εργάζονται στη χώρα μας αλλά και γενικότερα για τον Έλληνα. Τα σχέδια έχουν μπει σε πολύ δυνατή βάση και σύντομα θα δείτε ότι η Τάζα Mobile θα γίνει το νούμερο ένα brand name στην Ελλάδα. Και πιστεύετε ότι θα πετύχετε? Είναι αυτό που λέμε στην Ελλάδα. Καλύτερα να πεθάνουμε όρθιοι. Το τελευταίο ερώτημα.
πώς βλέπετε το μέλλον της κινητής τηλεφωνίας στην Ελλάδα και τι προσδοκάτε ως όφελος για τα καταστήματα σας? Αυτό που προσδοκάμε είναι να δώσουμε νέες υπηρεσίες και εισοδήματα έξτρα σε αυτές τις δύσκολες εποχές για τα σημεία μικρής λιανικής. Για πρώτη φορά η στρατηγική συμμαχία που έγινε μεταξύ της εταιρείας μας, της ΡΟΑΤΚΙΟΣ και της ΤΑΖΑ Mobile, είναι να παρέχουμε airtime στη μικρή λιανική, που σημαίνει έξτρα εισόδημα για τον κάθε μικρό επιχειρηματία. Ναζρίν, Venus Television, जैसा कि आज इंटरनेशनल एयरपोर्ट के एग्जीबिशन सेंटर में मौजूद है और हमारे पाकिस्तानियों के लिए आज एक इंतहाई फ़ख्र का मुकाम है कि हमारे बीच में से एक हमारे भाई, एक बिजनेसमैन जिन्होंने अपने सफ़र का आगाज़ एक आम पाकिस्तानी की इमिग्रेंट्स की हैसियत से किया, लेकिन आज इस मुकाम पर अल्लाह ताला ने उनको इज़्ज़त बख्शी कि उन्होंने अपनी मेहनत जाफिशानी से आज इंटरनेशनल लेवल पर अपनी बुराक ग्रुप और ताज़ा मोबाइल को इंटरनेशनल रोड किसी कंपनी के साथ कोलैबोरेशन किया, उनके साथ मुआहदा किया, और जहाँ पर ये ताज़ा मोबाइल सिर्फ इमिग्रेंट्स पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और बाकी गैर मुल्कियों में तारफ था, जिसका आज पूरे इंटरनेशनल लेवल पे यूनानियों के साथ भी ये जो है मुतारफ हो गया है, और ये इंशाल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि इंटरनेशनल लेवल पे अपना मुकाम जो है ये पैदा करेगा। मुबशर अहसन वड़ाई साहब ये आज हमारे साथ हैं, जो इस सारे काम के रूए रवा है। मुबशर अहसन वड़ाई साहब, आपको बहुत बहुत मुबारकबाद, और हम पूरे पाकिस्तानियों की तरफ से कि आपने जो आज ये कारनामा आपकी कंपनी ने अंजाम दिया है, ताज़ा मोबाइल ने, आज कैसा महसूस कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शाह जी, आपका, विनस टीम का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने इस शानदार एग्जीबिशन को कवरेज की। जिस तरह आपने कहा, मैं समझता हूँ कि सबसे, मेरे लिए इतने एजाज़ की बात नहीं है, सबसे बड़ी कि मैं एज ए पाकिस्तानी नेशन, हमने इस चीज़ को मनवाया है, एज ए, जिस तरह आपने बताया कि इमिग्रेंट्स आए और आज हम इस मकाम पे पहुँचे हैं कि जो ग्रीक की बड़ी बड़े ग्रुप्स और बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं वो हमारी प्रोडक्ट को प्रमोट करने में फ़ख्र महसूस करती हैं। तो ये मैं समझता हूँ मेरे लिए नहीं बल्कि पूरी पाकिस्तानी बरादरी के लिए एजाज़ है, और मैं ये चाहता हूँ कि पूरी पाकिस्तानी बरादरी और बाकी भी हमारे जितने दोस्त हैं, भाई हैं, वो कम अज़ कम इसको इस तरह इंटीग्रेट करें और अपने कारोबार को भी और अपने यहाँ के माशरती तौर पर जिस तरह हम रह रहे हैं अपने आप को इम्प्रूव करें। तो जिस तरह आपने ये पहले ही सब कुछ कह दिया है, ये हमारे लिए वाकई एजाज़ की बात है कि ताज़ा मोबाइल जो कि एक एशियन बल्कि पाकिस्तानी कंपनी थी, आज उसको पूरी की पूरी ग्रीक बड़ी बड़ी कंपनियां वो इसको पेनिट्रेट करने में अपन फ़ख्र महसूस करती हैं और अपना किरदार अदा कर रही हैं, और ये उसका जिंदा सबूत। मुबशर साहब, ये बताइए कि हर कारोबारी के लिए जहां पर मौशी बहरान होता है, जिस तरह आजकल यूनान में मौशी बहरान है, और आपने देखा कि हमारी इमिग्रेंट्स कम्यूनिटी जो है वो बड़ा सफ़र कर रही थी, ताज़ा मोबाइल ने इसमें बड़ा साबित कदमी का मुजाहरा किया, तो किसी भी गैर मुल्की कारोबारी के लिए यहाँ की लोकल मार्केट को अचीव करना उसका एक ख्वाब होता है, उसके बगैर वो अपना मिशन पूरा नहीं कर सकता, और उसके लिए बड़ा ज़रूरी होता है, और आज आपने, मैं समझता हूँ कि ये मिशन अचीव किया है कि जहाँ इतना अरसा आपने ताज़ा मोबाइल ने इमिग्रेंट्स को ये कारोबारी सहूलियात दी ताज़ा मोबाइल के लिए, आज पूरे यूनान में यूनानी भी ताज़ा मोबाइल से रूशनास हैं, और इससे वो मुस्तकबिल में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे। इसको आप किस नज़र से देखते हैं और आप कितने पुरउम्मीद हैं? सच में सबसे पहले तो हकीकत में ये एक ख्वाब होता है, और इस ख्वाब को पूरा करने के लिए इंसान पूरी कोशिश करता है। तो मेन बात यह है कि जब आप किसी भी मुल्क में, किसी भी और जगह पर जाते हैं, तो सबसे पहले लोकल कम्यूनिटी के बगैर, इंटरफेरेंस के, आप उनके बगैर अटैचमेंट के आप कामयाब नहीं हो सकते। तो ये मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात है कि हम पहले दिन से, जब से हमने एज ए बुराक ग्रुप लॉन्च किया, तो पहले दिन से ग्रीक लोगों के साथ हमारे साथ काम करने का वो सिलसिला जारी था, लेकिन इस लेवल पे पहुंचना जो या पहुंची है कंपनी, इसमें पूरी टीम का कंट्रीब्यूशन है। और सबसे बड़ी एजाज़ की बात है कि जिस तरह आपने ये कहा कि लोकल लोगों की इन्वॉल्वमेंट के बगैर आप पेनिट्रेट नहीं कर सकते, तो आज जिस तरह हम इस मुल्क में आए थे, तो हमारी ये ज़रूरत थी, हम एज ए इकनॉमिक तनासस या इमिग्रेंट्स, हमारी ज़रूरियात थी कि अपने अपने घर में रब्ता कर सकें,
तो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट जो है अब तरह यहाँ पे भी इम्प्लीमेंट होता है कि जिस तरह ये जिन लोग जो बैरून मुल्क जाके काम कर रहे हैं और इस आइडिया को और इस कॉन्सेप्ट को उन्होंने अडॉप्ट किया, मेरे लिए ये बड़ी आज़ाद की बात है कि अक्सर लोग अक्सर जगहों पे ये बात होती है कि जी हमारी दूरियां हैं या कोई रचिज़म है, तो मैंने ये नहीं देखा कि आप पूरे इस सिस्टम में देख रहे हैं कि जिस तरीके से लोग हमारी प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हैं और जिस तरीके से ये अडॉप्ट कर रहे हैं, इस तरह की मुझे कोई चीज़ नज़र नहीं आती हो। तो मैं इसी हवाले से ये भी कहूँगा कि हमें अपने आप को चेंज करना पड़ेगा और हमें पूरी मेहनत के साथ और पूरी लगन के साथ इन लोगों में मिक्स होना पड़ेगा। अगर आप पूरी जिम्मेदारी के साथ इन लोगों को समझेंगे तो ये लोग आपको प्रमोट करेंगे। आखिर में कोई अपनी बरादरी को और यूनानियों को और इंटरनेशनल लेवल पे ये प्रोग्राम देखा जा रहा है, कोई पैगाम देना चाहिए? सबसे मेरा आम पैगाम है कि आप जिस मुल्क में भी जाते हैं उसको अपना मुल्क समझें और वहाँ के रूल एंड रेगुलेशन को अडॉप्ट करें और उसी तरीके से कोशिश करें रहने की जिस तरीके से वो लोग रह रहे हैं, और उनमें उन्हीं की इन्वॉल्वमेंट के बगैर आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। आप जिस लेवल पे भी कोई कारोबार कर रहे हैं, कारोबारी हजरात के लिए इन लोगों की इन्वॉल्वमेंट करें और उन लोगों के साथ इन्वॉल्व हों ताकि आप आने वाले वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा अपने मुल्क को रोशनाज कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, देखा आपने, और मेरी अपील है तमाम पाकिस्तानी कारोबारी हजरात से जो यहाँ पर सेल्फ मेड हैं, छोटी छोटी दुकानें, सुपरमार्केट्स और ये मिनी मार्केट्स बनाई हुई हैं। आज आपने देखा मुबशर हसन वड़ाइश ने की तरह उन्होंने इब्तदा की और आज माशाल्लाह फ़ख्र के साथ पूरी पाकिस्तानी बरादरी, पूरी पाकिस्तानी कौम ये फ़ख्र के साथ इनको पेश कर सकती है कि जिस तरीके से इन्होंने यूनानी माशरे में अपना मुकाम बनाया और यूनानी कंपनियों और इंटरनेशनल कंपनियों के साथ आज मिलकर आज वो यूनानी और इंटरनेशनल कंपनियां इनकी कंपनी के साथ ताज़ा मोबाइल और ब्रॉक ग्रुप के साथ काम करने पे अपना फ़ख्र समझती हैं। और ये फ़ख्र खाली ब्रॉक ग्रुप या ताज़ा मोबाइल का नहीं है या मुबशर अहसन वड़ाइश जो उनकी टीम का नहीं है, ये हम सब पाकिस्तानियों का फ़ख्र है। और इस पैगाम के साथ के अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।